के न्यूज़ खिलाफत टाइम्स, नज़र हर खबर पर। आज दोपहर से सिल्लोड तालुक़े में सभी देहातों पर अजंता, गोलेगांव, उंडनगांव, अंबई इन इलाक़ों में ज़ोरदार बारिश हुई और उड़नगांव से निकलने वाली नदी उड़नगांव से जो बहते हुए और कुछ बालापुर की तरफ से पानी आता है और जो गोलेगांव नदी बाद में जूही नदी कहलाती है, वो औरंगाबाद जलगांव हाईवे के करीब से गुज़रती है, बीच में से गुज़रती है। और फ़िलहाल में औरंगाबाद जलगांव हाईवे का काम शुरू है और एक बड़ा पुल है जिसका कंस्ट्रक्शन अभी जारी है, लेकिन अभी वो मुकम्मल नहीं हुआ। इससे पहले भी 10 दिन पहले ऐसी फुल बरसात होने की वजह से जो साइड का रास्ता निकाला गया था वो बह गया था। टेम्पररी उस पर मुरम डाल के बंद तैयार किया गया था, लेकिन आज दोपहर में जब ज़ोरदार बारिश हुई तो वो रास्ता दोबारा बह गया और दोनों तरफ से आधा किलोमीटर के ट्रैफिक या 1 किलोमीटर का ट्रैफिक जाम है और नदी में अभी फ़िलहाल पानी बह रहा है और ट्रैफिक दोनों तरफ जाम है। सब्सक्राइब कीजिए और डेली नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाइए।